is really too pale. तो दोस्तों हम लोग का सर्किट बन चुका है। अब इस सर्किट में हम लोग बैटरी कनेक्ट कर लेते हैं। बैटरी में मैं यहाँ पे 3.7 वोल्ट का बैटरी यूज़ कर रहा हूँ, लिथियम आयन बैटरी यूज़ कर रहा हूँ। आप कोई भी बैटरी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे वायर कनेक्ट कर लेते हैं। वायर कनेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एलईडी इंडिकेट कर दिया। इससे हम लोग को पता चलता है कि हम लोग का जो सर्किट है वर्क कर रहा है।
तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने 10 वॉट का एलईडी लगा दिया और इसका जो मैंने डिफ्यूज़र है वो निकाल दिया कि आपको ऐसा ना लगे कि कोई मैं ये सर्किट के साथ चीट कर रहा हूँ। तो चलिए सर्किट को आप चेक करके देख लेते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैं 12 वोल्ट का पावर सप्लाई दे रहा हूँ तो जो हम लोग का एलईडी काफ़ी ब्राइट ग्लो कर रहा है। कोई ये भी नहीं कि धीरे जल रहा है, काफ़ी अच्छे से ग्लो कर रहा है। तो जो हम लोग का सिंगल ट्रांजिस्टर पे इन्वर्टर वर्क कर रहा है। अब मैं आपको यहाँ पे पावर सप्लाई चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 9.12 वोल्ट पावर सप्लाई वोल्टेज ड्रॉप होगा क्योंकि हम लोग का सर्किट ऑन है। अब मैं आपको बिना सर्किट के ऑन करके दिखाता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 11 वोल्ट शो कर रहा है, 11.90 वोल्ट। अब जैसे ही मैं सर्किट ऑन करूँगा वोल्टेज यहाँ पे ड्रॉप हो जाएगा। तो इससे आपको पता चल ही गया होगा कि जो हम लोग का सर्किट है फेक नहीं है, सिंगल ट्रांजिस्टर से भी आप इन्वर्टर बना सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग का सर्किट बन चुका है। अभी सर्किट को चेक करने की बारी है। यहाँ पे मैं 3 वोल्ट का लिथियम आयन बैटरी चेक ले रहा हूँ इस सर्किट को चेक करने के लिए कि जो हम लोग का सर्किट है वर्क कर रहा है या फिर नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ग्रीन एलईडी जल रहा है, इसका मतलब हम लोग का जो बैटरी है वो फुल चार्ज है। 3 वोल्ट से ज़्यादा रहेगा तो ग्रीन एलईडी जलेगा, अगर 3 वोल्ट से कम रहेगा तो रेड एलईडी जलेगा। यहाँ पे मैं एक और बैटरी ले रहा हूँ ये सर्किट को चेक करने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्रीन एलईडी जल रहा है, इसका मतलब हम लोग का जो बैटरी है वो फुल चार्ज है। यहाँ पर मैं एक और बैटरी लूँगा इस सर्किट को चेक करने के लिए। तो यहाँ पे मैं ये नॉर्मल बैटरी यूज़ कर रहा हूँ, लिथियम आयन बैटरी नहीं है। यहाँ पे मैं फटाफट से वायर को सोल्ड कर लेता हूँ। वायर को सोल्ड करने के बाद अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जैसे मैंने पॉजिटिव कनेक्ट किया, यहाँ पर एलईडी जल रहा है लेकिन एकदम धीमा जल रहा है, रेड एलईडी जल रहा है। इसका मतलब हम लोग का जो बैटरी है वो डिस्चार्ज है, 3 वोल्ट से कम है, इस कारण इसमें रेड एलईडी जल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको मल्टीमीटर से भी चेक करके दिखा देता हूँ इस बैटरी का कितना वोल्टेज है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2.52 है। जैसे कि मैंने आपको बताया था अगर 3 वोल्ट से कम रहेगा तो रेड एलईडी चलेगा, अगर 3 वोल्ट से ज़्यादा रहेगा तो ग्रीन एलईडी जलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि 3.90 वोल्ट है, इस कारण ग्रीन एलईडी जल रहा था। मैं आपको एक बार फिर से चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्रीन एलईडी चल रहा है। इससे हम लोग को ये पता चलता है कि जो हम लोग का सर्किट है एकदम प्रॉपर वे में वर्क कर रहा है।
तो दोस्तों फाइनली हम लोग का बोर्ड पूरा बन चुका है। यहाँ पे मैंने रिले का भी कनेक्शन कर लिया। अब इस सर्किट को चेक करने की बारी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने बल्ब भी कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे मैं नैनो का वायर ले रहा हूँ और उसको मैं पावर बैंक के साथ कनेक्ट कर ले रहा हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एलईडी ब्लिंक होना स्टार्ट होगा। इसका मतलब हम लोग का जो नैनो है उसको पावर सप्लाई मिल गया। अब यहाँ पे मैं 220 वोल्ट का भी प्लग सॉकेट कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोग ने 220 वोल्ट का भी सॉकेट कनेक्ट कर लिया। अब हम लोग अपना मोबाइल ले लेते हैं हम लोग, और अपना हम लोग इसमें एक होम ऑटोमेशन ऐप है, हम लोग उसको खोल लेते हैं। इसका ऐप का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप जाकर डाउनलोड कर लेना। फिर हम लोग को ब्लूटूथ ऑन करना पड़ेगा। ब्लूटूथ में क्लिक करके हम लोग को ब्लूटूथ कनेक्ट करना पड़ेगा और यह ऐप आपका कनेक्ट हो चुका है। अब ये जैसे ही आप ऑन करेंगे लाइट को ऑन होगा, ऑफ करेंगे यह ऑफ होगा। तो दोस्तों फाइनली हम लोग का कुछ ये बोर्ड इस तरह से दिखता है। जितना भी मैंने इसमें पार्ट्स यूज़ किया था, आर्डिनो, ब्लूटूथ, सब मैंने इस बॉक्स में डाल दिया है। और इस सॉकेट को अब हम लोग इस 220 वोल्ट के बोर्ड में कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एलईडी जल रहा है। इसका मतलब हम लोग का जो बोर्ड है वो ऑन हो चुका है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने अलग से 5 mm का एलईडी भी लगाया है कि हम लोग को पता चल सके कि जो हम लोग का सर्किट है वो ऑन है। अब हम लोग यहाँ पे फिर से बल्ब कनेक्ट कर लेंगे। आप कोई भी फ़ैन भी लगा सकते हैं, कोई भी अप्लायंसेस कनेक्ट कर सकते हैं। मैंने होम ऑटोमेशन ऐप खोल दिया है और ब्लूटूथ को कनेक्ट कर लेते हैं। ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया है और यहाँ पे जैसे ही मैं ऑन करूँगा ये एलईडी ऑन होगा और जैसे ही ऑफ़ करूँगा ये ऑफ़ होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने ऑन का बटन दबाया ये एलईडी ऑन हो गया और जैसे ही मैं ऑफ़ किया ये ऑफ़ हो गया।
प्रॉब्लम हो गया, यहाँ पे जो ग्रीन एलईडी है वो काफ़ी डिम जल रहा है, यानी कि यह जो ग्रीन एलईडी वो ख़राब हो चुका है और इसके बदले में वाइट एलईडी लगा दे रहा हूँ। 2 hours later. तो फ्रेंड्स मैंने इस सर्किट में वाइट एलईडी लगा दिया। अब इस सर्किट को चेक करने की बारी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये 2 वायर है, जैसे ही मैं इस 2 वायर को शॉर्ट करूँगा तुरंत ये पावर सप्लाई को कट कर देगा और रेड एलईडी इंडिकेट कर देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड एलईडी इंडिकेट कर गया है और यहाँ पे पावर भी कट कर दिया गया है। मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। जैसे ही इसको मैंने शॉर्ट कर दिया, रेड एलईडी इंडिकेट कर दिया। अब एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग यहाँ पर मोटर ले लेते हैं। मैं यहाँ पर 6 वोल्ट का मोटर यूज़ कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मोटर चल रहा है। जैसे ही मैं इस मोटर को शॉर्ट करूँगा तुरंत रेड एलईडी इंडिकेट कर देगा और पावर सप्लाई को कट कर देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मोटर बंद हो गया और रेड एलईडी इंडिकेट कर रहा है। मैं एक बार आपको फिर से करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं इस सर्किट को शॉर्ट करूँगा तुरंत पावर सप्लाई को कट कर देगा और रेड एलईडी इंडिकेट कर देगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि जो इस सर्किट में शॉर्ट सर्किट हुआ था इस कारण ये मोटर बंद हुआ है। ये जो सर्किट है 12 वोल्ट पे काम करता है। अगर आप 6 वोल्ट का रिले लगाते तो ये सर्किट 6 वोल्ट पे काम करेगा। मैंने इसमें 12 वोल्ट का रिले यूज़ किया था तो इस कारण ये सर्किट 12 वोल्ट पे काम कर रहा है। तो फ्रेंड्स हम लोग का सर्किट बन चुका है। अब जो इसका हम लोग का आउटपुट वायर है हम लोग उसको ऑडियो एम्पलीफायर बोर्ड में जोड़ लगे। मैं यहाँ पे 6283 एम्पलीफायर बोर्ड को यूज़ कर रहा हूँ। आप कोई भी एम्पलीफायर बोर्ड यूज़ कर सकते हैं। Put your hands out.